हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल ओम रोड आंसर। तो रिज़ल्ट आ चुका है JOIT HP स्टेट कंज्यूमर डिस्प्यूट रिड्रेसल कमीशन शिमला का, और इसके साथ एक क्लर्क का रिज़ल्ट भी आ चुका है। तो इसमें जो क्वालिफाइड कैंडिडेट्स हैं उनकी लिस्ट आ गई है फॉर टाइपिंग टेस्ट। तो ये आपके सामने JOIT के जो क्वालिफाइड कैंडिडेट्स हैं उनकी लिस्ट है। आप यहाँ से इनको देख सकते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये 9 में से 9 की जगह 10 कैंडिडेट सिलेक्ट हुए हैं क्योंकि इन दोनों के मार्क्स इक्वल थे। तो ये आप अपना रोल नंबर इसमें देख सकते हैं अगर आपका इसमें रोल नंबर है तो। और ये एग्ज़ाम हुआ था 24/7/2022 को। इसके बाद हैं जो क्लर्क के लिए जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था 31/7/2022 को। ये उनकी लिस्ट है जो टाइपिंग टेस्ट के लिए क्वालिफाई हुए। तो ये थी लिस्ट जो कि क्वालिफाई हुए फॉर टाइपिंग टेस्ट। सो आप अपना इसमें रोल नंबर चेक कर सकते हैं। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल फॉर मोर सच वीडियोज़। थैंक यू सो मच।